जिम्मेदार है मोदी और शाहजी ने जो नुकसान किया है देश का देश के लोकतंत्र का देश की जनता का राष्ट्रीय सुरक्षा का कश्मीर का मणिपुर का उसमें आर भी बराबर की जिम्मेदार है आर के समर्थन से ये सरकार बनी अगर अब ये चूक दुरुस्त करना चाहते हैं गलती दुरुस्त करना चाहते हैं तो अच्छी बात है सर, होती मोदी भाजपने पाहू आता अरे सर्स काय करते आमचंही लक्ष आहे मोहन भागवत यांनी योगींची भेट घेतली मात्र मोदींना दोन गोष्टी लक्षात घेतल्या पाहिजेत माझ्या माहितीप्रमाणे भारतीय जनता पक्षाच्या संसदीय बैठकीत मोदी यांची नेतेपदी निवड झालेली नाही राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीच्या बैठकीमध्ये मोदी यांची नेतेपदी निवड झाली अशी माझी माहिती आहे जर भारतीय जनता पक्षाच्या संसदीय दलाच्या बैठकीत नेतेपदाचा प्रश्न आला असता तर वेगळा निर्णय दिसला असता म्हणून राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीच्या घटक पक्षांची बैठक बोलवून भाजपसह त्या बैठकीमध्ये मोदींना नेता म्हणून निवडण्यात आला ही अत्यंत गंभीर गोष्ट आहे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनू का ही दिवसा से हैं कि हम चाहे तो सरकार कभी भी गिरा सकते हैं उसका मतलब आप समझ जाइए कि जो बैठे हैं प्रधानमंत्री पद पर या सरकार जो तो बनाई है एनडीए की वो स्थिर नहीं है स्टेबल नहीं है कुछ भी हो सकता है अगर मैंने सुना है हमने सुना है कि चंद्रा बाबू नायडू जी ने लोकसभा का स्पीकर पद मांगा है जो उनसे डील हुआ है ये ठीक बात है चंद्रा बाबू जी की अगर लोकसभा के लोकसभा स्पीकर पद पर इंडिया का कोई व्यक्ति नहीं बैठा तो सबसे पहले नरेंद्र मोदी और अमित शाह तेलुगुदेशम पार्टी को तोड़ देंगे और ये काम शुरू कर दिया है जनता दल यूनाइटेड नीतीश कुमार की पार्टी तोड़ देंगे चिराग पासवान की पार्टी तोड़ देंगे जयंत चौधरी की पार्टी तोड़ देंगे उनका काम ये है जिसका नमक खाते हैं उनको ख़त्म करते हैं जिनके साथ खाने में बैठते हैं उधर ही छेद करते हैं ऐसे लोग हैं बीजेपी के हमें हमारा अनुभव है तो ये अगर चंद्रा बाबू नायडू जी ने लोकसभा स्पीकर पद मांगा है और उनको अगर मिलता है तो हम उनका स्वागत करेंगे ज़रूर लेकिन स्थिति बदल गई है अगर हम चाहें तो हमारा बहुमत हम लोकसभा में दिखा सकते हैं अगर चंद्रा बाबू को ये पद नहीं मिला और चंद्रा बाबू अपना उम्मीदवार खड़ा करते हैं तो हम पूरे इंडिया अलायंस में बातचीत करेंगे सब मिलकर और हम ये कोशिश करेंगे कि पूरा इंडिया अलायस चंद्रा बाबू के उम्मीदवार के पीछे खड़ा रहे देखिए आर को एक रोल देश में लोकतंत्र बचाने के लिए और संविधान रक्षा के लिए निभाना पड़ेगा दस साल तक जो तो नुकसान देश का किया है उसमें आर भी जिम्मेदार है मोदी और शाहजी ने जो नुकसान किया है देश का देश के लोकतंत्र का देश की जनता का राष्ट्रीय सुरक्षा का कश्मीर का मणिपुर का उसमें आर एस एस भी बराबर की जिम्मेदार है आर एस एस के समर्थन से सरकार ये सरकार बनी अगर आप ये चूक दुरुस्त करना चाहते हैं गलती दुरुस्त करना चाहते हैं तो अच्छी बात है होती दोन गोष्टी लक्षा घाती प्रमाण भारतीय जनता पक्ष संसदीय बैठकी मोदी यांची नेतेपदी निवड झालेली नाही राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीच्या बैठकीमध्ये मोदी यांची नेतेपदी निवड झाली अशी माझी माहिती आहे जर भारतीय जनता पक्षाच्या संसदीय दलाच्या बैठकीत नेतेपदाचा प्रश्न आला असता तर वेगळा निर्णय दिसला असता म्हणून राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीच्या घटक पक्षांची बैठक बोलवून भाजपसह त्या बैठकीमध्ये मोदींना नेता म्हणून निवडण्यात आला ही अत्यंत गंभीर गोष्ट आहे नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री म्हणून काही दिवसाचे पाहुणे आहेत हे मी तुम्हाला पुन्हा पुन्हा